टर्न कॉर्नर पे कोई बीच में आता ना बहुत गुस्सा आता है। सब बोला मस्त जाएगा। चल चल घुसने दे। किधर घुस रहा है तू? पहले मेरे को जाने दे, तू बाद में घुस। देख वापस ये भी आ रहा है। रे क्या है रे, तुम लोग को जाने देना है कि नहीं मेरे को? कभी कभी ऐसा बाइक चलाने में मज़ा आता है, लेकिन ऐसा नहीं चलाना अच्छे लगे। आदत से मजबूर, नॉट आदत से मजबूर। इतना टाइप का बाइक चला रहे तो भाई बनता है। बाइक लिया क्यों है? ए छोटू इधर भी तोड़ा है ऐसा। अरे क्या हालत कर दिया रास्ते का यार। पहले तो अच्छा था, अभी ख़राब कर दिया। अभी ये लोग बनाएंगे कि और ख़राब करेंगे वो नहीं मालूम, लेकिन कुछ तो करेंगे। मिरर सेट कर रहा था। ओ अरे इधर क्यों ट्रैफिक है इतना लेट? यस इट्स एन BMW। ओहो मिरर बारी है। चले बाबा राइट जाने दे मेरे को। मैंने शायद से कैमरा देखा नहीं और मैं शायद से ओवर स्पीडिंग कर रहा था, तो मेरे को चालान लगेगा। आई होप ना लगे, लेकिन मुंबई पुलिस कुछ भी कर सकते हैं। वैसे भी ईयर एंडिंग चालू है, आ जाएंगे 2-4 फोटो 67। वाह हमारा टारगेट पूरा नहीं हुआ तो मिल गए। इतना प्यार से चलाने से चल के चलो ना कि तो ये तेरी तो किधर बीच में आ रहा नच रेला। अभी रोना पड़ेगा। रेस ट्रैक खत्म हो गया अपना। यस तो आगे तो क्या ही ट्रैफिक है। वाह ट्रैफिक पड़ेगा अपने को। थोड़ा सा ट्रैफिक खेलना पड़ेगा, नहीं तो अपन अटके रह जाएंगे। इनका मिरर मतलब एक रिक्शा चाड़ी चलता है। धीरे धीरे से मेरी ज़िंदगी में आना और ट्रैफिक को भगाना। गैप दिया इसने। अभी इसको क्यों घुसने का था जब मैं जा रहा हूँ तो। ये साला राजू हट मजा ही गया। ये देखो हाँ गार्डन में चलो चलो जाओ आगे जाओ। गार्डन में चलो तुम, मेरा बाप का रास्ता है। कभी कभी ऐसा आता है गाली, लेकिन क्या करे।
और कितने जन को बिठाओगे?